गुड आफ्टरनून। मेरा नाम राहुल कुमार है। माई स्टोर नेम भारत टीवी सेंटर सोना। 7/4/2025। आज हम बात करते हैं गोदरेज की फ्रंट और सेलिस्टा वॉशिंग मशीन्स के बारे में, जो कि 3 कैपेसिटी के अंदर आ जाती है, 8 kg, 9 kg और 10 kg। अगर हम इसके मॉडल नंबर्स की बात करते हैं तो इसका जो मॉडल नंबर रहेगा WF8014 और 2024 का जो मॉडल्स रहेगा 8014 बोले तो जो हमारी वॉशिंग मशीन से वो 8 kg की 1400 RPM के अंदर मिल जाती है। अगर सर इसकी हम फीचर्स की बात करते हैं, यानी इसका जो ग्रेटेस्ट बेनिफिट है उसकी बात करते हैं, वो AI टेक के साथ में आ जाती है। AI टेक का बेनिफिट एंड फायदे क्या है? AI टेक्नोलॉजी में क्या होता है, जैसे कि ऑलमोस्ट आप किसी भी प्रोग्राम को सेट करते हैं, जैसे कि आपने कलर्स को सेट किया तो ऑटोमेटिकली 1 घंटा 1 मिनट के अंदर टाइमिंग ले लेगा। RPMs जो रहेंगे वो इसका 1000 RPMs के अंदर वर्क करेगा। इसका जो वाटर कंजप्शन है ऑटोमेटिक इसमें पहले से ही प्रीसेट मिलेगा, क्योंकि ये AI का कमाल है, ये ऑटोमेटिक आपको प्रीसेट कर लेगा। दूसरा, AI में ही आप देखेंगे जो इसमें ऑटो बैलेंस टेक्नोलॉजी मिल जाती है। ऑटो बैलेंस टेक्नोलॉजी का बेनिफिट एंड फायदा क्या होता है, जैसे कि आप किसी भी कपड़े को वॉशिंग के लिए जब डालते हैं ड्रम के अंदर, तो क्या होता है कोई कपड़े बैलेंस नहीं होता है, अनबैलेंस ही रहता है। ये वॉशिंग मशीन क्या करती है, वन टाइम आपकी वॉशिंग मशीन को वर्क करेगी, जितने भी कपड़े अनबैलेंस होंगे उसको ऑटोमेटिकली बैलेंस कर लेती है। इसका एडवांटेज एंड बेनिफिट ये रहता है कि आपकी वॉशिंग मशीन में एक तो साइलेंट वॉशिंग होगी, ड्यूरेबिलिटी इसकी ज़्यादा रहेगी और मोटर वगैरह डैमेज होने के चांसेस भी नहीं रहेंगे। तो इससे बेनिफिट ये रहेगा कि आपकी वॉशिंग मशीन भी साइलेंट वॉश पे वॉश करेगी। साथ ही साथ इसमें ऑटो रिज्यूम का टाइम मिल जाता है, जैसे कि आपने वॉशिंग मशीन वॉश कर रहे हैं, जैसे कि आपने देखा है मैंने यहाँ पे इको वॉश पे लगा रखा है और इसका जो टाइमिंग देखने का वो 3 घंटे 38 मिनट है। बाई केस आपकी वॉशिंग मशीन 3 घंटे चल चुकी है और लाइट चली जाती है, तो जैसे ही लाइट दोबारा आएगी आपकी वॉशिंग मशीन 38 मिनट से ही स्टार्ट होना चालू कर देगी। ऐसा नहीं कि 3 घंटे 38 मिनट से दोबारा रिस्टार्ट करे। तो इसका बेनिफिट ये रहता है कि आपका जो टाइमिंग है वो प्रीसेट रहेगा। दूसरा एडवांटेज एंड बेनिफिट ये रहेगा, इस वॉशिंग मशीन में देखेंगे वो आपको स्टीम वॉश के साथ में मिल जाता है। स्टीम वॉश का एडवांटेज एंड बेनिफिट ये रहता है कि ऑलमोस्ट आपने जो बहुत ज़्यादा गंदे और जिद्दी कपड़े होते हैं उसमें क्या होता है, ये 100+ जो स्टेन्स वगैरह होते हैं, जैसे कि दाग धब्बे पुराने, उनको क्या होता है ये अच्छे से रिमूव कर लेता है, क्लींस कर लेता है, जो पुराने से पुराने डर्ट्स होते हैं। उससे क्या बेनिफिट रहेगा, आपको जो पुराने महंगे कपड़े होते हैं उसको भी अच्छे से ये क्लीन कर लेता है। दूसरा, इसमें आपको बेनिफिट मिल जाता है कि इसमें इको मोड का ऑप्शन दे रखा है। इको मोड्स पे जैसे ही आप इसको वर्क करेंगे तो ये 60 डिग्री वाटर सेविंग करने के बाद में भी वॉश करेगा और आपकी जो वॉशिंग की क्वालिटी रहेगी वो भी आपको बेटर तरीके से मिल जाएगी। दूसरा, आप देखेंगे इसके जो प्रोग्राम्स रहेंगे इस वॉशिंग मशीन में आपको वो 15 प्रोग्राम्स मिल जाते हैं, यानी 15 प्रोग्राम्स में देखेंगे, जैसे कि आपको क्विक वॉश, रैपिड 45, स्पोर्ट वेयर, वोलन्स, वेवी केयर यानी बच्चों के कपड़े, वल्की यानी हल्के, या रिंस स्पिन्स, स्टीम वॉश है। साथ ही साथ जैसे कि आपने बहुत सारे ऑप्शंस मिल जाते हैं, मिक्स फेब्रिक्स है, इको वॉश है, जैसे क्विक वॉश में आपने देखा होगा आपको कम कपड़े वॉश करने हैं, 2 से 2.5 kg, 3 kg, 2 से 2.5 kg, तो यानी लाइट कपड़े आपको वॉश करने, जैसे कि ऑफिस के आपके आज के कपड़े को मुझे कल दोबारा पहन के आने, तो आप इसको क्विक वॉश से भी कर सकते हैं। साथ ही साथ अगर आपके 2 जोड़ी ज़्यादा कपड़े हैं या थोड़े से हल्के और भी गंदे हैं तो इसको 45 मिनट्स के अंदर भी वॉश कर सकते हैं। दूसरा, इस वॉशिंग मशीन में आपको मिल जाता है डिले टाइम, जो कि हमारे पास में कंपटीशन में दे रखा है। अभी हैवेल्स का, लॉयड का वॉशिंग मशीन आ जाएगा, बट इसमें क्या कर रखा है उन्होंने, रैपिड 45 का टाइम तो दे रखा है, बट इसमें डिले का टाइम नहीं दिया है। तो बट इस वॉशिंग मशीन में आपको जो टाइमिंग रहेगा, इसमें जो टाइमिंग दे रखा है डिले का टाइमिंग है समथिंग, इसका जो टाइमिंग होगा 12 घंटे का है, 14 घंटे का, बट इसमें जो देखेंगे वो 24 आवर्स यानी 24 घंटे तक इसको डिले टाइम पे सेट कर सकते हो। और क्या होता है, ऑफिशियली हम ऑफिस से आते हैं, मेरे पास इतना टाइम नहीं है, तो उस केस में हम इसको डिले टाइम के लिए भी एडजस्ट कर सकते हैं। दूसरा, इसमें आपको कलर्स का एडिशनल बेनिफिट्स मिल जाता है। इस मॉडल्स के अंदर कलर्स में जैसे वॉश करेंगे तो इसका जो टेम्परेचर रहेगा वो 20 डिग्री पे ऑटोमेटिक ही सेट रहेगा। इससे बेनिफिट रहेगा, कलर्स में देखा होगा हमारी जीन्स होगी या ऑलमोस्ट महंगे कपड़े हो गए, तो अगर हम इसका टेम्परेचर प्लस कर देंगे 40, 60 या 90 डिग्री, तो हमारे कलर जो है वो निकलने के चांसेस बढ़ जाते हैं। बट ये वॉशिंग मशीन क्या करती है, AI के साथ में ऑटोमेटिक इसमें सेंसर्स दे रखा है। साथ ही साथ इस वॉशिंग मशीन में आपको
इसके बाद आपको मिल जाता है इसमें ड्रम क्लीन। ये जो रहेगा ये एडवांस ड्रम क्लीन है। अदर ब्रांड्स में भी देखा होगा आपने, मिल जाता है ड्रम क्लीन, बट इसमें एडवांस ड्रम क्लीन और ड्रम क्लीन में थोड़ा सा बेनिफिट ही मिल जाता है। जैसे कि ये जो वॉशिंग मशीन है हर 25 वॉश के बाद में, हर 25 वॉश सर्किल के बाद में ऑटोमेटिक ही आपको रिमाइंड करेगी कि हमारी वॉशिंग मशीन टब क्लीन के लिए एक्टिव हो रही है, कि हमें वॉश टब क्लीन के लिए मांग रही है। बट अगर आप सोच रहे हैं कि मुझे इसकी टब क्लीन ना ही करना है, तो आप इसको 3 सेकंड के लिए होल्ड डाउन करेंगे तो नेक्स्ट 25 सर्किल के लिए आपका दोबारा प्रोसेस बढ़ जाएगा। साथ ही साथ इस वॉशिंग मशीन में देखेंगे आपको एड वॉश का प्रोग्राम अलग से मिल जाता है। जैसे कि आपके देखा कि आप कपड़े की वॉशिंग कर रहे हैं, आप गलती से आपकी वॉशिंग मशीन 5 मिनट या 10 मिनट तक वर्क हो चुकी है, आपके वाले हैंकी हो गया या सॉक्स वगैरह हो गया, उस केस में आपने उसको होल्ड डाउन किया एड वॉश को, तो जैसे इसको एड वॉश करेंगे तो यहाँ से आपको परमिशन दे देगा डोर ओपन करने के लिए। तो जब ऐसे ये डोर ओपन के लिए परमिशन दे देगा तो आप इसको डोर ओपन करके दोबारा भी इसमें एड वॉश कर सकते हैं। साथ ही साथ इस वॉशिंग मशीन में आपको प्री वॉश का ऑप्शन अलग से मिल जाता है। जैसे कि ये रहा, यहाँ पे आप प्री वॉश के लिए जैसे एडजस्ट करने का सर्फ या लिक्विड्स वगैरह आपने इसको यहाँ से प्री वॉश के लिए सेट किया, तो जो भी हमारे ज़्यादा यानी मैक्सिमम कपड़े गंदे हैं तो हम इसको प्री वॉश के लिए भी ये रहा, ये थिम्बल यहाँ पे ऑटोमेटिक वर्किंग करना चालू कर देगा। ये रहा 2 घंटे 24 मिनट का टाइम मिल जाता है। साथ ही साथ इस वॉशिंग मशीन्स में अगर हम इसकी ड्यूरेबिलिटी की बात करते हैं तो इट्स 4 साल की आपको इसमें कंप्लीट वारंटी मिल जाती है और 10 साल की आपको इसमें बॉश मोटर की वारंटी मिल जाती है। अगर सर इसकी हम ड्यूरेबिलिटी की बात करते हैं तो इसकी जो बॉडी है वो काफ़ी रोबस्ट बॉडी दे रखी है, जो कि अच्छे तरीके से इसको वेंड कर रखा है। दूसरा, इसमें देखेंगे इसका जो पैनल दे रखा है वो काफ़ी अच्छा वोल्टेड पैनल दे रखा है, जो पानी वगैरह जाने के चांसेस नहीं मिलेंगे, जो काफ़ी अच्छा ड्यूरेबल है। ऊपर से भी इसकी जो बॉडी है वो काफ़ी अच्छी आपको ड्यूरेबल मिल जाएगी। दूसरा, इसमें जो ड्यूरेबिलिटी की बात करते हैं, इसमें जो देखेंगे लेग एडजस्टमेंट भी आपको काफ़ी बेटर मिल जाएंगे, जो आप अपने एडजस्टमेंट के हिसाब से यानी लोकेशन के हिसाब से इसको एडजस्ट कर सकते हैं। अगर सर इसकी हम कंज्यूमर फाइनेंस की स्कीम्स की बात करते हैं, जैसे कि हमारे पास बजाज फाइनेंस है, HDB फाइनेंस है या होम क्रेडिट फाइनेंस है, उसमें सर आप 2525 रुपये की फिक्स EMI भी बना सकते हैं। 8-0, 10-2, 12-4 की आप इसमें EMI कन्वर्ट कर सकते हैं। या आपके पास में क्रेडिट कार्ड है, इसमें क्रेडिट कार्ड से भी अप टू 8000 यानी 8000 रुपये तक का आपको कैशबैक आपको मिल जाएगा। साथ ही साथ आप इसमें नो कॉस्ट EMI भी ले सकते हैं, जैसे कि 3 महीने की, 3-0 और 6-0 की, यानी 2 प्रकार की आप इसमें EMI को भी कन्वर्ट कर सकते हैं। अगर सर हम इसके सेल सपोर्ट सर्विस की बात करते हैं तो सर हम इसको 3 से 4 प्रकार से इसको सर्विस के लिए भी कॉल रेज करा सकते हैं, जो कि हमारा व्हाट्सएप से भी कॉल रजिस्टर्ड करा सकते हैं, वह www.godrejsmartcare के थ्रू भी कॉल रजिस्टर्ड करा सकते हैं। तीसरा ऑप्शन है हमारा टोल फ्री नंबर, जो कि 08067436743 से भी आप इसको कॉल रजिस्टर्ड करा सकते हैं। होम डिलीवरी के साथ आपको मिल जाती है। थैंक यू सो मच।